दोस्तों कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि अच्छे होंगे। ये देखिए बर्तन मांजने वाला खुशी सा जो बहुत पहले का है, वो हाथ में भी चुभता है। और ये हमने मंगाया है मीशो से। तो देखिए हमें ये बहुत ही सस्ते में पड़ गया। और ये 5 पीस है और इसमें एक ब्रश भी है। इसी तरह हमारे बहुत ही सॉफ्ट है और हमारे इस पे खरोच भी नहीं पड़ा है। देखिए कितना इस तरह आसानी से इसमें जो भी कुछ फंसा है तो उसे निकाल सकते हैं। और हमें 5 मिला है। देखिए बर्तन मांजने के बाद भी इसमें कोई रोक नहीं और हाथ में भी चुभ नहीं रहा। अच्छा लगे तो आप लोग लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। बाय बाय।